पांचवा है पालक। जी हाँ, पालक वो लोग ज़रूर ब ज़रूर इस्तेमाल करें जिनको खांसी बहुत रहती है और फेफड़ों में सूजन बताई है या इन्फ्लेमेशन रहती है जिसे कहते हैं हम, तो उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद है पालक। पालक का जूस लगभग 5 से 10 डंडी पालक की ले ली और उसके अंदर लगभग 200 ml पानी मिला लिया और उसका जूस बनाने के बाद पीना नहीं है, उसके गरारे करने हैं। तो इससे बहुत अच्छा फ़ायदा होता है। जो इन्फ्लेमेशन है या सूजन है फेफड़ों की, उसमें फौरी तौर पे आराम मिलता है।